आइए दोस्तों, मैं आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हूँ एक नया वीडियो लेके। आज हम जानेंगे कि मीडियाटेक आईसी में जो मोबाइल में लगा हुआ रहता है उसका आईएमईआई नंबर कैसे रिपेयर करें। ठीक है दोस्तों, कई बार होता है कि फ्लशिंग करने के दौरान आईएमईआई नंबर जो है सो इनवैलिड हो जाता है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि 2-4 बार मोबाइल में फ्लशिंग करते समय करप्ट हो जाता है, जैसे नहीं फुल लोड हो पाता है फ्लशिंग। और उसके बाद जब फुल हो जाता है तो हमें देखने को मिलता है कि आईएमईआई नंबर उसमें गायब है। तो ठीक है, मैं इसीलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के सामने बना रहा हूँ। देखिए, ये टूल्स है एनसीके एंड्रॉयड। ये टूल्स बिल्कुल फ्री है, नेट में क्रैक वर्जन आप इसे लोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद इसे एक्सट्रैक्ट कीजिए और यहाँ पे देखिए मैं इसमें डबल क्लिक करता हूँ। ठीक है, इसमें ओके करना है और यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ क्लिक करने के बाद ये टूल्स खुलेगा। ये टूल्स बिल्कुल फ्री है दोस्तों। ठीक है, देखिए ये टूल्स खुला, एनसीके डोंगल का ये टूल्स है और ये फ्री है। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है आईसी मॉडल आपको चुनना है। आपका जो भी आईसी लगा हुआ है मोबाइल में वो आपको जानना बेहद ही ज़रूरी है। मेरे पास जो लगा हुआ है आईसी जिस मोबाइल में पैनासोनिक का है उसमें है 6589। ठीक है दोस्तों, देखिए 6589 ये आईसी मॉडल है, इसे हम चुन लेते हैं। आपका अगर कोई दूसरा हो तो 6571 72 सबसे ज़्यादा चलता है एमटीके में। देखिए फिलहाल मेरा है 6589, मैंने इसे क्लिक कर लिया। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे देखिए उसके बाद आई में आई यूटिल्स में हमको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए इस तरह का ये खुला। अब यहाँ दो ऑप्शन है, देखिए दोस्तों IMEI 1 IMEI 2 आपको अलग अलग करके चढ़ाना है। फर्स्ट में है IMEI नंबर 1, तो मैं IMEI 1 पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको IMEI नंबर टाइप करना है, जो कि देखिए मैं अपने स्क्रीन में पहले ही इसे कर चुका हूँ। तो इसे मैं सिर्फ रिनेम करके कॉपी कर ले रहा हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर दे रहा हूँ। देखिए दोस्तों मैंने पेस्ट कर दिया, ये देखिए यहाँ पे पेस्ट हुआ और यहाँ पे मैं कुछ नहीं करना है। आईएमईआई रिपेयर जो रिपेयर आईएमईआई नंबर है उसमें मैं इसे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद अब जो है सो वॉल्यूम प्लस का बटन दबा रहे हैं हम, क्योंकि ये मोबाइल जो है एमटीके का है। तो वॉल्यूम प्लस का बटन दबा के ये देखिए मैं इसे यूएसबी को लगा दिया। उसके बाद देखिए थोड़ा सा आप वेट कीजिए, देखिए चला दोस्तों, और ये प्रोसेस में अभी है, धीरे धीरे और ये बढ़ेगा। ठीक है दोस्तों, मेरा वीडियो देखिए दोस्तों, ये आईएमईआई नंबर रिपेयर ओके, ये एक नंबर का जो है आईएमईआई नंबर चढ़ गया। आपको मोबाइल को ऑन करना है फिर से, उसके बाद बैटरी निकाल के ऑफ करना है और यहाँ पे SIM2 चुनना है और SIM2 इनको यहाँ पे आईएमईआई नंबर रिपेयर करना है SIM2 में। ठीक है दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे लाइक करना ना भूलें दोस्तों, और बेल का आइकन भी दबाएं ताकि आप मेरे आने वाले हर वीडियो को देख सके सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, अगर किसी तरह की परेशानी आती है दोस्तों, मेरे नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट करें और हमसे आप सोल्यूशन ले सकते हैं दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।